हाँ होगी। एक बार बता भैया, केबल कार में इसको लेके जा सकते हैं हम अपने साथ, ऊपर लेके जा सकते हैं? ये भाई रेक्स से मिलने आए थे। तो भाई हमारे शूज निकल गए हैं, तो यहाँ के लोकल भाई भी कह रहे हैं भाई जबरदस्त शूज लेके आए हो। तो भाई हम शूज डाल लेते हैं ना, गाड़ी अपनी खड़ी हो गई है ये रही। और भाई पीछे का देखो तकड़ा ही व्यू है भाई, खतरनाक व्यू, बहुत ही जबरदस्त। ये देख लो भाई, ये अपना गुलमर्ग, लक्ष्य बावलिया इन गुलमर्ग यो। तो भाई अपने जूते डल रहे हैं। ओह निकालो है नहीं। हाँ भी कर देता हूँ। तो भाई हम डालेंगे अपने स्नो वाले शूज और स्नो को रगड़ देंगे। तो भाई अब रेक्स को निकाल लेते हैं अक्षय, है ना? यस यस। रेक्स को निकाल के रेक्स भी जाएगा हमारे साथ। भाई ये देखो मेरे गॉगल स्नो वाले, ये मेरे। आपके नहीं है दीदी? ये क्या लिखा है इसके ऊपर? दीदी नहीं ये ना। गर्ल्स वाले हैं। नहीं दीदी मैं कोई नहीं। तो भाई हमेशा की तरह मैं स्मार्ट तो लगी रहूंगा ना। और ये खड़ी अपनी XUV 0093। यहाँ पे भाई सब है, ये हमारे भाई जो हमारे को घुमाएंगे फिराएंगे, हमारे साथी है। और अपने जीजू एंड भाई रेक्स अंदर है। रेक्सू अपना रेक्सू ये रहा, इसको भी बाहर निकालते हैं अब। भाई मैंने इनसे पूछा था कि रेक्स को पैर में कोई दिक्कत तो नहीं होगी ना बर्फ में, तो ये कह रहे कि ये डॉग्स को कोई दिक्कत नहीं है, वो ऐसे ही चल सकते हैं। अरे गुड बॉय। अरे सही भूल गया, पकड़ा दीजिए। फ्रेंडली है, फ्रेंडली है, ट्रेंड है, ट्रेंड है। सूंघ रहा है थोड़ा। चलो भाई चलेंगे चलेंगे। और भाई अपनी एंट्री हो रही है। चल गाइस वी आर गोइंग। तो भाई तुम्हारा लक्ष्य बावलिया ब्लॉगर ग्लासेस डाल के हीरो बन गया। तो गाइस अभी क्या हुआ है कि यार मेरे को ना रेक्स को छोड़ के आना पड़ेगा गाड़ी में, क्योंकि यार उसको ना थोड़ी ठंड लग रही थी। बाकी मतलब हम लेके तो जा सकते हैं, लेकिन भाई मैंने रेक्स को लेके रिस्क नहीं लेना चाहता थोड़ा सा भी, है ना। तो मैं उसको गाड़ी में छोड़ा है। मैंने वहाँ पे लोकल्स को कह दिया, उनको नंबर ले लिया है। मैं भाई अगर 1% भी कोई दिक्कत हो तो मेरे को कॉल कर देना, मैं आ जाऊँगा रेक्स को देखने के लिए। तो गाइस जैसे जैसे आगे जाते जा रहे हैं देखो, आई लव गुलमर्ग। तो भाई फुल मज़ा आ रहा है गुलमर्ग में। बाकी दीदू जीजू तो आगे है, ये देखो भाई काफ़ी अच्छे सीन्स है। तो भाई आगे हमारी कंडोला राइड है। कंडोला राइड मतलब वही उड़न खटोला, उसमें हम बैठ के जाएंगे भाई ऊपर। हाँ जी भैया, आपको ये गंडोला जाना है? हाँ भैया कंडोला राइड जा रहे हैं। तो बुकिंग हो रही है हमारी पहले? नहीं एक्चुअली टिकट की बुकिंग है। आप एक गाइड ले लो जो गाइड चल रहे भैया आगे हमारे लेते हुए ना, उनके साथ चल रहे हैं। ठीक है भैया, थैंक यू। तो भाई यहाँ पे गाइड गुड के लोग पूछते रहते हैं, जिसको गाइड चाहिए वो ले लो। हमारे भी साथ भी गाइड है, वो आगे जीजू और कोमल के साथ गाइड चल रहा है। रोड पे पूरी बर्फ ही बर्फ जमी हुई है, देखो जा रही है गाड़ी। और भाई ये अपने 4 टायर वाली बाइक है। तो गाइस वो लोग जरूर देखना मेरा, ठीक है। ये देख लो केशु भाई बर्फ लेके चल रहा है, जैसे तो इसमें चाय है। हमें 2-3 जने मिले। तो गाइस वी आर मूविंग फॉरवर्ड। ये देखो भाई बहुत ही सेक्सी व्यू है। तो भाई मैं ना अभी केशव और अक्षय के साथ एक ना खेल करता हूँ। भाई वो लगी। तो भाई जीजू पता क्या, हम दोनों ना अक्षय और केशव के साथ करते हैं, ठीक है। ये चीज़ और ये केशव भाई के साथ। भाई जीजू छुप रहे ना, तो कोई नहीं, जीजू के साथ भी कर देते हैं थोड़ा सा। तो भाई चल रही है अपनी एंजॉयमेंट, है ना। तो गाइस आगे हम हमारी वहाँ पे है वो कंडोला राइड वाली। तो हम लोग से हमारा उड़न खटोला मिलेगा, वहाँ से बैठते हैं कंडोला राइड करते हैं। अबे बंद तो गाइस आ गए, यहाँ से हमारी कंडोला राइड स्टार्ट होगी। तो अंदर चलते हैं और देखते हैं भाई क्या प्रोसेस है। ये जीजू और दीदी यहीं वेट कर रहे थे हमारा।
तो गाइस अब अंदर घुस रहे हैं जहाँ पे हमारा गंडोला राइड स्टार्ट होगी। भाई मुंह पे बर्फ मार दी केशव ने। अरे भाई अंदर तो भाई यहाँ लाइन में लगना पड़ता है, तो हम भी अपनी लाइन में लग गया। तो गाइस यहाँ पे ना लाइन ब्रेक ना करना, क्योंकि यहाँ पे लाइन ब्रेक करते ना तो भाई दोबारा लास्ट में लगना पड़ता है। तो गाइस काफ़ी लंबी लाइन है भाई यहाँ, तो ये देखो भाई कम से कम 4 बार ऐसे आना पड़ेगा हमारे को, आधे घंटा तो आराम से लग जाएगा यहाँ पे। बाकी हमारे पास भाई एंटरटेनमेंट के लिए केशव भाई आई, इंजीनियर अपना, ये जीजू रहे इंजीनियर का नाम सुनते ऐसे लगा था। तो भाई यहाँ पे ना लड़ाई हो रही है, वो गाइड पागल बनाते हैं भाई यहाँ पे कि भाई 500-1000 रुपये दो, डायरेक्ट एंट्री करवा देंगे। तो भाई ऐसा कुछ नहीं है, कोई पैसे कुछ ना दे देना, लाइन से ही जाना पड़ेगा भाई। ये देख लो लाइन लगी हुई है, यहाँ पे एंट्री है, तो बस भाई अपना नंबर आने वाला है। तो भाई गुलमर्ग आके वैष्णो देवी वाली फीलिंग आ रही है, बस एक चीज़ की कमी रह रही है, वो जोर से बोल लो जय माता दी, है ना। तो भाई जय माता दी भाई, जय माता दी। तो भाई थोड़ा ये अपने भाई है, वो सारे जय माता दी कर रहे हैं। फेस बन जा रहे हो कि आप तो फेस 2? हाँ जी, फेस बन जा रहे हो कि फेस 2? फेस इनको पता होगा यार। फेस बन जा रहे हो। तो भाई यहाँ पे जय माता वाले भी है, हर तरह के हैं, फुल फील आ गया। तो भाई जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं, सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे लोग दिख रहे हैं। तो गाइस फाइनली हम आ गए अपनी गंडोला राइड के लिए, और भाई हमने अपने इंजीनियर को आगे करा हुआ है। इंजीनियर भाई साहब, इंजीनियर को भाई आगे भेजा हुआ है, केजरीवाल बन चुका आज ये। तो भाई इसको आगे करा हुआ ताकि थोड़ा चेकअप कर ले, इंजीनियर तो है ही है ना। तो भाई ले भाई इंजीनियर भाई चेकअप के लिए चला गया अंदर, और हम भी चलते भाई। चलो भाई बैठो, आ जाओ, रेक्सू है। तो भाई फाइनली हम बैठ गए ऐसी, अरे दीदी, अरे जीजू, ये अपना इंजीनियर भाई केजरीवाल। गंडोला राइड स्टार्ट। भाई फुल स्पीड पकड़ती है, स्टार्टिंग में तो 500 की एकदम से। ये तो बहुत तो भाई देखो केशव भाई कह रहे कि प्रेशर बन रहा है। किसका प्रेशर बन रहा है? किसका प्रेशर बन रहा है? मशीन का ओवरलोड होगी। अच्छा भाई हमने दूसरा प्रेशर सोच लिया था। ओ भाई इसमें तो खड्डे लगते हैं। टर्बुलेंस आ रहा है। लगे क्या देख लो भाई ऐसे ऐसे व्यूज आते हैं भाई यहाँ पे जाते हुए। ये क्या पड़ेगा? ये भाई सही है, मजेदार है भाई। तो भाई ये बीच में ना ऐसे ऐसे हिलती भी है, तो कमजोर दिल वाले थोड़ा सोच सोच के बैठ। तो गाइस हम आ गए अपनी जगह पे, हमारी गंडोला राइड यहाँ पे एंड हुई है। तो भाई जो हमारा मेन डेस्टिनेशन है वो यहाँ पे है, तो अब आपको दिखाते हैं आगे जाके क्या होता है। तो भाई हम भेल खा रहे हैं, हमारे लिए भेल बना रहे हैं भाई जी। ये भाई देखो भाई का सेटअप है बढ़िया। ये दीदी भाई हरी मिर्च दबा के डाल देना मेरे भाई, हरी मिर्च काट दो मस्त। यहाँ पे देखो भाई माइनस से क्या हो गया है, मिर्ची को देखा, उस मिर्ची को क्या हुआ है। ये अपना केशव भाई भी आ रहा है। ये देखो भाई हम अपना जा रहे हैं, वी आर मूविंग फॉरवर्ड। तो क्या है भाई, मजे लेने आए, देखो यहाँ पे जाएंगे ऐसी। तो भाई मैं जाता हूँ आगे पहले, फिर केशव भाई आएगा अपना। आ जाएंगे जो। तो भाई अपनी दीदी घर से चाय लेके आई थी, और भाई सैंडविचेस बना के लेके आई थी। तो भाई अब हम चाय और सैंडविच का मजा लेते हैं। हमारा यहाँ पे एंजॉयमेंट, अब हम निकलते हैं वापस। ये देखो भाई दोबारा लाइन में लग गया है, ये अपने हेड जी आगे आगे चल रहे हैं, बाकी हम पीछे पीछे हैं। तो भाई अब सीधा नीचे जाके मिलते हैं ना। गाइस हमारे आती है गोंडोला राइड की लाइट चली गई, और ये देखो रुक गई है उड़न खटोला। और भाई अक्षय भाई तो अभी सांस भूल गया था, इसको भाई अभी ना थोड़ा वो हो गया था, जैसे ना इसको सांस नहीं आ रही थी ढंग से, तो इसको भाई सीधा डायरेक्ट एंट्री दी यहाँ पे। तो यहाँ पे इसको रेस्ट कराया जब तक हम सारे आगे, तो अब थोड़ा ठीक है ये। अक्षय भाई अब ठीक है ना? ठीक है अब इंजीनियर को बुलाया। तो भाई ये इंजीनियर आया था, देखो इसने ठीक करा इसको, इंजीनियर बना डॉक्टर दोबारा से। तो भाई नो क्लिक बेट, इसकी सही में, अक्षय की सही में तबीयत खराब हो गई थी। तो गाइस चल दिए हम वापस।
आ रहा है इस टाइम। तो गाइस हम आ गए थे गुलमर्ग से भाई, अपना पार्किंग में पहुंच गया वापस। तो भाई थोड़ी सी क्लैरिटी कम आएगी क्योंकि मेरा फ़ोन ना स्विच ऑफ हो गया, तो ये दूसरा फ़ोन है। तो भाई अब हमने सोचा थोड़ा कुछ खा लेते हैं ना, तो भाई यहाँ गरम गरम मोमोज वगैरह सब कुछ है यहाँ पे। तो अब भाई कुछ लेते हैं, खाते हैं, ठीक है। फिर अपना क्या कहते हैं, हमने जो केक लिया था ना जीजू के लिए, तो हम भाई वो केक रखेंगे गाड़ी के बोनट पे और जीजू का बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं। उनको लिए सरप्राइज़, उनको कुछ नहीं पता, ठीक है गाइस। तो भाई हमने चाय ऑर्डर करी है और 1 प्लेट चिकन मोमोज एंड 1 प्लेट वेज मोमोज। और भाई यहाँ पे पूरी मार्केट है बाहर, जहाँ पार्किंग है ना, यहाँ पे सब मिलता है भाई। ये देखो इंजीनियर ने तो भाई कोई टेक्निक लगा रखी है, इसको तो लग नहीं रही ठंड जब से, तो फुल चढ़ा हुआ चल रहा है। टेक्निक है कि नहाया नहीं है। टेक्निक ये है कि भाई वो नहाया नहीं, बाकी हम सब नहाए हैं। भाई मैं तो नहाता ही नहीं, आप लोगों को पता है। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ गुलमर्ग में ना, देखो आपको ना एक मंदिर दिखेगा, वो देखो सामने, वो देखो। तो गाइज ये वो मंदिर पता कौन सा है? ये मंदिर भाई वो है जिसमें अमिताभ बच्चन का गाना नहीं है, ओ जय जय शिव शंकर। तो भाई वो वाला गाना यहाँ पे शूट हुआ है गुलमर्ग में। तो ये मेरे को थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा भाई, बता देना चाहिए आप लोगों को। तो भाई ये वही मंदिर है, ये देख लो दोबारा। तो भाई मेरी चाय आ गई है और चाय पीते हैं, एंजॉयिंग। मोमोज आ गया भाई अपने, बहुत टेस्टी है। ये देखो अक्षय भाई भी मोमोज खा रहा है। तो गाइस हमारा सरप्राइज स्टार्ट हो गया। अब ये जीजू को पता नहीं है गाड़ी का केक रखा हुआ है, अभी देखते हैं। तो देखो हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे। ऐसे आ जाता है, देखा टू यू। तालियां तालियां। जी हैप्पी बर्थडे दीदी, आपको भी हैप्पी बर्थडे। उसको देख रहा है, टपक रही है उसके सामने। और भाई ये नोजी पे लगा दिया है। बस बस भैया एक यहाँ पे दीदी थोड़े दिन बाद आपके लिए लेट्स गो, आ जाओ गुड बॉय, आ जाओ तुम भी। क्या पकड़ो रेक्स को, गुड बॉय गुड बॉय। सब यहाँ से हम निकल रहे हैं, सब बैठ रहे हैं, तैयारी चल रही है भाई बैठने की। तो गाइस हम निकल चुके हैं, ये भाई अब नीचे की तरफ जा रहे हैं। तो भाई अब सीधा नीचे मिलते हैं क्योंकि ड्राइविंग करनी है मुझे, थोड़ा रोड स्लिपरी हो रखा है। फ्रेंड्स हम जा रहे हैं मेस में खाना खाने। आज जीजू ने स्पेशल हमारे लिए चिकन बनवाया है और ये रहे अपने जीजू। तो भाई अक्षय की तो थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई है, वो तो घर पे ही है, तो उसके लिए हम खाना पैक करवा लेंगे। और केशव भाई, जीजू, रेक्सू एंड मी, हम जा रहे हैं भाई मेस में खाना खाने। भाई हम आ गए हैं अपनी मेस में और जीजू देखो मुझे ले रहे हैं वहाँ खड़े हो गए। तो भाई अब डिनर करेंगे। ये रहा हमारा चिकन, यस भाई। तो गाइस हम जब डिनर करने आए थे ना, तो देखो हेलीकॉप्टर लैंड हो रहा है यहाँ पे, आपको दिखाता हूँ मैं। तो गाइस ये जो हेलीकॉप्टर आया था ना, ये ना प्रैक्टिस करने आए थे, ये आया लैंड हुआ और जब ही उठ के चला गया। तो अब हम उठते हैं यहाँ से और चलते हैं अपने घर।
गाइस रात के 1:30 बजे हुए हैं और ये रेक्सू भाई साहब को मैं लेके आया हूँ क्योंकि ये भाई साहब कू कर रहे थे कि मुझे सुसु पोटी आया दोबारा से, मुझे लेके जाओ। तो भाई मुझे ऐसे 1:30 बजे भाई उठना पड़ता है इसके लिए, भाई के लिए। देख लो मेरी आंखें, देख लो भाई कैसी हो रही होगी इस टाइम नींद के मारे। ये आपको लग रहा हो मैं झूठ बोल रहा हूँ, तो केशव भाई तो चलो उठा ही था आज, इसकी तो जॉब है ना। तो देख लो भाई टाइम, देख लो कभी आपको लगे, बंद करके दिखाइए टाइम। तो देख लो भाई टाइम, ठीक है 1:20 हो गया। ये देख लो भाई रेक्सू को सुसु पोटी आई है इस टाइम, और इस टाइम मुझे उठाया भाई ने और मैं आया हूँ लेके। भाई यही होता है प्यार। मैं भाई किसी के कहने से नहीं उठता, किसी के भी जब मेरा मन करता है मैं तभी उठता हूँ भाई। मतलब मेरे को नींद इतनी ज़्यादा प्यारी है ना, मेरे घर वाले सब दुखी है मेरे से, लेकिन भाई इसके आगे भाई मैं नींद भी सेक्रीफाइस करता हूँ। देख लो इससे कितना प्यार करता हूँ मैं। और ये तो भाई मेरे से प्यार करता ही है बहुत ज़्यादा। रेक्सी, ओए रेक्स। चलो ठीक है भाई, अब अंदर जाता हूँ, सो जाता हूँ दोबारा। गुड नाइट।